दहली अदालत आलिया में हमजेंसी निका को मौजूदा कवानी में तस्लीम करने के लिए दाखिल तीन अर्जी के जवाब में मरकजी हुकूमत ने जवाब देते हुए कहा कि हिंदुस्तान में निकाह कदीमी सकाफत रस्म रीति रिवाज और समाजी असूलों पर मबनी है और इस तरह के तौर तरीके काबिलबूल नहीं हैं हालांकि अदालत अज़मी ने दफ़ा तीन सौ सत्तर सतहत्तर के तहत हम जिनसी जस्मानी को गैर रूम करार दिया लेकिन इससे इनकी मुराद ये नहीं था कि इस तरह के अमल को जायज़ समझा जाए वजारत क़ानून और इंसाफ ने कहा कि दो मुख्तलिफ जिन्स के निकाह के मुतालिक हर रियासत में अपने अपने मुफाद के मुताबिक ज़रूरी क़ानून मौजूद हैं और इस तरह के अमल समाजी अखलाकियात के दायरे में आते हैं जो हिंदुस्तानी तहजीब पर मबरी हैं मरकजी हुकूमत ने कहा कि बुनियादी हकूक़ की दफ़ा इक्कीस के तहत हम जिन्सी निका को तस्लीम नहीं किया जा सकता क्योंकि इसके बुनियादी असा से टकराता हुआ है एक हम जिनसी जोड़े हिंदुस्तानी परिवार के तस्वर के मुताबिक नहीं है और यहाँ निका एक मुकदस चीज़ है जो एक कदीमी रस्म है हुकूमत ने दिल्ली अदालत आलिया को कहा कि निका के साथ बहुत से हकूक और फरज़ जुड़े हुए होते हैं ये महज राजदारी का मसाला नहीं है और हम जिनसी निकाह का तस्वूर न किसी पर्सनल कानून या रियासती कानून में मौजूद है और इसे तस्लीम करना मुल्क तमाम हसास पर्सनल कानून में एक नई तबाही की इब्तदा करना होगा बेंच ने इस मुकदमे की अगली समाहत बीस अप्रैल को रखा है